तुम्हारी मोहब्बत में चूर हो गई हूँ और तुम्हारी नजरों से दूर हो गई हूँ। न जाने क्या बिगाड़ा था मैंने इस जमाने का, जो आज तुमसे मिलने के लिए मजबूर हो गई हूँ। सिंगर संजना नागर, डायरेक्टर बाय विक्रम सैनी, पिंटू सैनी, राइटर बाय नरेश जैतपुर। आग लगे जल जाए जमाना, कुछ भी